मंडला जिले में कल से मूसलाधार बारिश हो रही है, जिसके चलते जिला मुख्यालय में नर्मदा नदी पर बना छोटा रपटा पुल डूब गया है। साथ ही नर्मदा नदी की सहायक नदियां एवं नाले जिले भर में उफान पर हैं। ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें तो ग्राम कालपी में तेज बारिश और जल भराव की वजह से घरों में 4 फुट से ज्यादा पानी भर गया। साथ ही एक खपरेल वाला मकान भर कर गिर गया, जिससे पीड़ित परिवार की पूरी गृहस्थी बर्बाद हो गई। वहीं तेज बारिश की वजह से गोदरी नाले पर बनी पुलिया बह गई है, जिससे करीब दर्जन ग्रामों का संपर्क ब्लॉक मुख्यालय से टूट गया है। जिले की सुरपन नदी और बंजर नदी भी उफान पर है, जिसकी वजह से लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं लगातार हो रही झमाझम बारिश की वजह से शासन प्रशासन अलर्ट मोड पर है।